अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ माशाल्लाह सब भाई और बहनें खैर खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं वेलकम एवरी फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। ये आजकल मुझे काफी क्वेश्चन आ रहे हैं, जिसमें से दो ऐसे क्वेश्चन हैं जो तकरीबन हर बंदा कर रहा है। पहला तो ये कि जी हमारे पास अच्छी ब्रीड नहीं आई, और नंबर टू कि जिनके पास जो ब्रीड आई है, ठीक है, एक तो वो सेल नहीं हो रही, अगर सेल हो रही है तो बहुत ही कम पैसों में सेल हो रही है। तो ऐसी सिचुएशन में न्यू फेंसर कैसे सरवाइव करेगा? तो आज का टॉपिक बहुत ही अच्छा होगा, ये आपने पूरी वीडियो देखनी है, स्किप नहीं करना, इंशाल्लाह ताला बहुत ज्यादा फायदा होगा। सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि जिन लोगों के पास ब्रीड अच्छी नहीं आई उसकी क्या वजूहात हैं। देखिए, वैसे तो काफी वजूहात हैं, मैं आपको चंद बता देता हूं, मैंने पहले भी बताई हुई है। एक तो आपका वेंटिलेशन वो ठीक होना चाहिए, डाइट अच्छी होनी चाहिए, उनके विटामिन मिनरल्स कैल्शियम हर चीज अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो मेन चीज है, हर 3-4 साल बाद एक आधा सीजन ऐसा आता है जिसमें किसी के पास ब्रीड अच्छी नहीं आती। फॉर एग्जांपल 100 ब्रीडर है, अगर 100 में से 5, 10, 15 बंदों के पास ब्रीड अच्छी नहीं आई है और ज्यादातर लोगों के पूछते हैं उनके पास ब्रीड अच्छी आई है, तो इसका मकसद कि आपकी एवरी में या आपकी नॉलेज में या आपसे कोई ऐसी गलती हुई है जिसकी वजह से ब्रीड अच्छी नहीं आई। लेकिन इस बार इस सीजन में मैंने देखा है मोस्टली 100 अगर ब्रीडर है ना, तो 100 में से मैं कहता हूं 80% लोगों की ब्रीड अच्छी नहीं आई। ये कुछ वेदर का इशू होता है, उसकी वजह से काफी प्रॉब्लम्स होती हैं, जिससे देखने में आया कि अंडे डेडिंग चालू हुए हैं और जो बच्चे निकले हैं वो निकलने के बाद सरवाइव नहीं हुए, वो एक्सपायर हो गए हैं। और इसकी मेन वजह क्या होती है कि जितनी जल्दी आप देख रहे हैं म्यूटेशनें आ रही हैं, जब भी नई म्यूटेशन आती है जहरी बात है वो पाकिस्तान में नहीं बाहर के मुल्क से आती है, और जब बाहर से बर्ड हमारे पाकिस्तान में आता है तो वो आते सार कभी भी ब्रीड नहीं करेगा, चाहे आप अडल्ट ले लें। उसको पाकिस्तानी वेदर के हिसाब से 6, 7, 8 महीने एक आधा सीजन वो ले जाता है। उसका दाना पानी, हवा, मिनरल्स, विटामिन हर चीज उसकी चेंज होती है, जिसकी वजह से बर्ड को ब्रीड करने में काफी इश्यू आते हैं। और इसका प्रूफ ये है कि आप देखें जो पाकिस्तान में लोकल ब्रीड थी, यानी कि जो आज से 2-4 साल पहले बर्ड चल रहे थे, जैसे कि आप कह लें अपलाइन कह लें, ठीक है, उसकी आज देखें इस सीजन में भी लोगों के पास हर शेड पे जाएं आपको अपलाइन नजर आएंगे, क्योंकि उनकी अच्छी ब्रीड आ रही है। क्या वजह है? वो वजह यही है कि वो यहाँ पे पाकिस्तान में पैदा हुए और यहाँ की आबो हवा में वो बड़े हुए, और उनका इम्यून सिस्टम इस वेदर के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है, जिसकी वजह से उनके ना ज्यादातर डेडिंग चालू हुए हैं, ना ही बच्चे एक्सपायर हुए हैं। आप हर एवरी पे चल जाए आपको माशाल्लाह अपलाइन नजर आएंगे। अब दूसरी तरफ आए तो ये डाइल्यूट पेल फेलो ये 1-2 सालों में आए हैं, शिपमेंट आई है, जैसे भी आए हैं। अब आप देखें किसी के पास डाइल्यूट पेल फेलो या जो भी नई म्यूटेशंस आ रही हैं, उनके क्या होगा, किसी के पास 2, 4, 8, 10 बच्चे हैं, जैसे अपलाइन है। अब मेरे ख्याल से किसी के पास होगा कि जी ये देखिए जी मेरे पास, अक्सर आप देखते होंगे फेसबुक पे, यूट्यूब पे, कि आपको नजर आए कि जी ये देखिए जी मेरे पास 100 डाइल्यूट पड़ा हुआ है, 100 बिलू या पार बिलो अपलाइन डाइल्यूट है, पेल फेलो अपलाइन है, जी मेरे पास 100-200 बच्चा निकला हुआ है। इस तरह नहीं होता। वो यही वजह है कि आपका जो वेदर है और जो बाहर से बर्ड आता है ना, उसमें ये इश्यू होता है। वो एक आधा सीजन ले जाता है, उसके बाद वो अच्छी ब्रीड करेगा। अब आते हैं हम दूसरे टॉपिक की तरफ कि हमारे बर्ड सेल क्यों नहीं हो रहे, ठीक है। ये भी हर साल इसी तरह सिस्टम होता है। ये मैं न्यू फेंसर को बता रहा हूं, जो कि न्यू फेंसर आते हैं, ठीक है, पहले सीजन में उनको ये रुकावटें लगती है, उनको लगता है शायद हमने गलत फैसला कर लिया, ये बर्ड हमारे सेल नहीं हो रहे। ये हर साल होता है। देखिए, जब ब्रीड आपके पास आ रही है ना, तो समझे सबके पास ब्रीड आ रही है, ठीक है। अब न्यू फेंसर या जो नया बंदा होता है ना, वो शुरू में घबरा जाता है। वो क्या करता है कि यार मेरे पास बर्ड आया, ये 25,000 रुपया इसकी कीमत है, मुझे 10 का भी सेल करना पड़े ना यार, जान छुड़ाओ, मैं निकल जाऊं, इसको बेच दूं, ठीक है। वो अपना 10,000 का सेल करके ना निकल जाता है, क्योंकि हर बंदे के पास ब्रीड आई होती है।
इसलिए उनको कम पैसे करके बर्ड सेल करते हैं, अपनी जान छुड़ाते हैं, जिसकी वजह से फिर क्या होता है, मार्केट में थोड़ा बहुत रेट का इशू होता है। उसके बाद जो दूसरे लोग होते हैं, ठीक है, जिन्होंने बर्ड सेल नहीं किए होते या सेल नहीं होते, वो संभाल लेते हैं। फिर ये जब सीजन स्टार्ट होने वाला है, यानी कि तकरीबन 2 महीने 3 महीने तक सीजन स्टार्ट होना है ना, तो इन दिनों में काफी डिमांड आती है उन लोगों के, यहाँ पे बर्ड सेल हो जाते हैं। अब आते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ कि हमारे बर्ड सेल क्यों नहीं हो रहे। तो ये सारी बातें मैं न्यू फेंसर के लिए बता रहा हूं, क्योंकि उनको ज्यादा मुश्किल आती है। जिन्होंने इस हॉबी में 3 4 5 साल 10 साल गुजार लिए, उनको पता होता है कि हर साल हर सीजन में क्या चीज होनी है। तो जब सबके पास ब्रीड आई होती है, जिसने अपने पास कुछ बर्ड रखने होते हैं ना, वो अपने पास संभाल लेता है और कुछ वो सेल कर देते हैं। आजकल आप देखें कि अभी 2-4 महीने रह गए हैं अगला सीजन स्टार्ट होने के लिए, ठीक है। अब क्या है कि अब हर बंदे को अपने अगले सीजन के लिए तैयारी करनी है, ठीक है। अब अगले सीजन के लिए तैयारी क्या करनी है, किसी के पास मेल है, फीमेल नहीं है, किसी के पास फीमेल थी, मेल नहीं है या मर गया, एक्सपायर हो गया, उड़ गया, उसको अपनी पेयरिंग पूरी करनी होती है, ठीक है। अब मेरे पास जितनी भी ब्रीड आई है, मेरे पास भी इस साल कम ही ब्रीड आई थी, क्योंकि वेदर का आपको मसला बताया मैंने, ठीक है। अब उसमें से काफी ऐसी म्यूटेशनें थी जो मेरे पास ब्रीड आई, मैंने सेल आउट किए। लेकिन इस टाइम आजकल की मैं बात कर रहा हूं, मुझे उसी म्यूटेशन की अभी मेरे पास बर्ड नहीं है, लेकिन मुझे उससे डबल रिस्पांस आ रहा है। हर बंदा मुझसे वो बर्ड मांग रहा है कि भाईजान मुझे ये दे दे, ये वाली फीमेल दे दे, ये वाला मेल दे दे। मेरे पास जितने चंद आए थे वो सारे सेल हो गए हैं, और मेरे पास अब जितने कस्टमर आ रहे हैं उनको मैं यही कह रहा हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सेल हो गए, इंशाल्लाह ताला अब नेक्स्ट सीजन में आएंगे। ये जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं ना, ये जो आप बर्ड्स फार्मिंग का काम कर रहे हैं, इस हॉबी का काम कर रहे हैं, बर्ड्स बिजनेस का काम कर रहे हैं, ये एक सर्कल है जो हर साल दोहराया जाता है, ठीक है। जब भी आपके पास ब्रीड आएगी, उन दिनों में शुरू में आपकी ब्रीड बिकेगी। उसके बाद हर बंदे के पास, यानी कि दूसरा तीसरा क्लच जब आना शुरू होता है ना, तो वो लोगों का सेल होना मुश्किल होता है। उसके बाद जैसे ही सीजन खत्म होता है ना, अगले सीजन के लिए हर बंदे को डिमांड होती है कि यार मुझे फलां बर्ड चाहिए, फलां बर्ड चाहिए, ठीक है। जिनके सेल नहीं हुए होते वो इन दिनों में हर बंदे के बर्ड सेल हो जाते हैं। नहीं तो आप 2-3 महीने और वेट कर लें, जैसे सीजन शुरू होना ना, हर बंदे की डिमांड यही होती है, भाई मुझे फलां मेल चाहिए, फॉर एग्जाम्पल अपलाइन का चाहिए, डायलूट का चाहिए, पेल फेलो का चाहिए, लेकिन मुझे चाहिए 6-7 महीने का। अब जिनके बर्ड सेल नहीं हुए ना, वो इंशाल्लाह ताला सीजन स्टार्ट होते ही सेल हो जाएंगे, ये आपने घबराना नहीं है। अब हम आते हैं दूसरी तरफ कि एक और जो मैंने आपको बताया कि वजह यह है कि हमारा सोशल मीडिया पे वर्क बिल्कुल नहीं है, ठीक है। मैंने पहले भी ये बातें बताई है, अब आपको फिर थोड़ी सी शॉर्ट करके बता देता हूँ, वीडियो लंबी हो जाती है। देखिए, आपने सारा काम कर रहे हैं, बर्ड्स भी रखे हैं, आप पैसे भी लगा रहे हैं, दाना भी ला रहे हैं, हर चीज कर रहे हैं, जो उसके एक्सपेंस है आप सारे बर्दाश्त कर रहे हैं, यानी कि आप पूरी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया की तरफ किसी का ध्यान नहीं है। ये दूसरा मसला आपका आता है कि आपके बर्ड सेल नहीं होते, ठीक है। देखिए, जैसे मैं पहले आया था, मैंने आज तक अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, इसमें मेरी कोई बड़ाई नहीं है, मैंने आज तक किसी को नहीं कहा कि यार भाई मेरे बर्ड सेल करवा दे, मेरे से बर्ड सेल नहीं हो रहा। इस चीज को पॉजिटिव लें, इसको अपने ज़हन में बैठाएं, नहीं तो आप इसी तरह परेशान रहेंगे। आज भी परेशान है ना, अगले साल फिर परेशान होंगे इन दिनों में, उसके अगले साल क्या होगा, आप इस हॉबी को छोड़ जाएंगे। आप जिस तरीके से चल रहे हैं वो गलत तरीका है। आपने थोड़ा नहीं बल्कि 50% बर्ड्स पे आप अगर ध्यान दे रहे हैं, 50% सोशल मीडिया पे ध्यान दें, ठीक है। मैंने कभी किसी को नहीं कहा कि मेरे बर्ड सेल करवाए। मैं पहले दिन समझ गया था कि वाह भाई आप इनसे बर्ड ले रहे हो, इनसे बर्ड ले रहे हो, ठीक है। जब सेल करने की बारी आएगी, मैं इनके पास जाऊंगा, यहाँ पे ये मुझे कहेंगे भाई लाख का लिया था, 25,000 का मुझे दे दो। मैंने तब भी अपना माइंड बनाया था कि यार मेरा 25 का भी निकले ना, फ्री घर में पड़ा, मैं 25 का भी दे दूंगा। लेकिन मैंने सोचा यार क्या मैं 25 की जगह 50 का सेल नहीं कर सकता। मैंने कहा यार ये भी तो मुझे लाख का दे रहा है, तो मैं क्या इससे हाफ कीमत पे 50 का सेल नहीं कर सकता। फिर मैं सोशल मीडिया की तरफ गया, ठीक है। अब उधर से मुझे क्या फायदा हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह, जो बर्ड आप सेल कर रहे हैं 25,000 का, मेरा अल्हम्दुलिल्लाह 40-50,000 का भी सेल हो जाता है।
उसकी भी दो वजह है। ये नहीं कि खाली जी मेरा नाम बन गया वेलकम एवरी का 50,000 का सेल कर रहा हूं, नहीं, मैं अपने बर्ड्स का इम्यून सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह बेस्ट होता है। मैं उनको जो खुराक देता हूं, उनको जो विटामिन देता हूं, एक तो ऑर्गेनिक देता हूं चीजें, ठीक है। उनका आप साइज देखें और उनका आप इम्यून सिस्टम देखेंगे, जब आप वो बर्ड लेते हैं ना तो इंशाल्लाह ताला आपको पता चलेगा कि आपके एवरी में कौन सा बर्ड है। और वेलकम एवरी से लेके आए हैं, उसका साइज बताएगा, उसके फेदर शाइन हो रहे हैं। देखिए, जब आपने बर्ड सेल करना है ना, तो जो बायर है उसके पास सिर्फ आप नहीं है, उसके पास सारी ऑप्शन हैं। वो फेसबुक ओपन करता है, यूट्यूब ओपन करता है, उसको सब नजर आता है। एक तो आपका बर्ड अच्छा होना चाहिए, ठीक है, उसके बाद आपकी प्राइस अच्छी होनी चाहिए, और उसके बाद आपका सोशल मीडिया होना चाहिए। मैं कहता हूं आपका बर्ड कभी भी नहीं रुकेगा, इंशाल्लाह हमेशा सेल होगा। और इसके अलावा मैं कहना चाहूंगा, अगर आपने बर्ड्स का काम करना है या किसी भी चीज का आपने काम करना है, बड़ा बर्ड छोटा बर्ड है, ठीक है, और भी किसी चीज का फार्मिंग आप काम करना चाहते हैं, तो भाईजान ऑनलाइन करना सीखें। नहीं तो मैं कहता हूं, पहले कहता था कि यार ये आपके पास बर्ड्स अगर नहीं है तो आप काम नहीं कर सकते, पैसे नहीं है, पैसे लगाएं, सारा कुछ करें। लेकिन आज मैं कहता हूं, अक्सर मैं लोगों को जो देख रहा हूं ना, उसका जो मुझे हल नजर आ रहा है वो एक ही है कि आपका सोशल मीडिया पे आप कोई वर्क नहीं कर रहे, जिसकी वजह से आप साल 2 साल बाद या तो आप मजबूर होकर 50,000 वाला बर्ड अपने जेब में बैठा लें, 10,000 का बेचना तो चलेगा काम। अगर आपने 50,000 वाला बर्ड 50,000 का सेल करना है तो सोशल मीडिया का सहारा जरूर लें, क्योंकि जो आपके पास बर्ड हैं वो सिर्फ आपको पता है, आपकी फैमिली को पता है, खानदान को पता है कि यार इसने बर्ड लगाए, उसके अलावा किसी को नहीं पता। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहता हूं कि वेलकम एवरी को हर बंदा जानता है। किसी भी लव बर्ड वाले से आप पूछेंगे, वो कहेगा जी मैं जानता हूं। इसका मतलब है कि उन्होंने मेरा चैनल देखा, मेरे बर्ड्स देखे हैं, तो जिसकी वजह से उनको जब बर्ड चाहिए होता है वो मुझसे राब्ता करते हैं। आपको कोई जानता नहीं है, ना आपका सोशल मीडिया पे कोई लिंक है, ना यूट्यूब चैनल है, ना आपका फेसबुक चैनल है, कुछ भी नहीं है, तो भाईजान घर बैठे बर्ड नहीं बिकेंगे। और इसी तरह आपने हर कारोबार जो होता है उसमें मार्केटिंग जरूरी होती है। अब मार्केटिंग, पहले मुझे ये बताएं जिनके बर्ड सेल नहीं हो रहे, ईमानदारी से आपने बताना, मुझे कमेंट करके बताना आपने, जिनके बर्ड सेल नहीं हो रहे, क्या वो यूट्यूब या सोशल मीडिया फेसबुक पे कोई चैनल बनाया हुआ है, और जिनका यूट्यूब फेसबुक या सोशल मीडिया पे काम कर रहे हैं, क्या उनके बर्ड नहीं बिक रहे? और इसके साथ ही मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा कि मैं भी काफी बिजी होता हूं, मेरे पास इतना टाइम नहीं होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया मुझे तकरीबन 300-400 मिनिमम डेली मैसेजेस आते हैं। मैंने हर किसी को रिप्लाई करता हूं, फिर भी मुझे एक आधा दिन लग जाता है। मैंने एक शेड्यूल बनाया हुआ है कि यार मैंने डेली का 2 घंटे निकाल के सिर्फ मैसेजेस के जवाब देने हैं, फिर अगले दिन फिर मैं डेली 2 घंटे निकालता हूं, ठीक है। अगर हर 10 मिनट बाद मैं रिप्लाई करता रहूंगा तो मेरा सारा दिन इसी पे गुजर जाएगा। उसके अलावा मुझे वेलकम एवरी का भी सिस्टम देखना होता है, कस्टमर आ रहे हैं जा रहे हैं, उनके अलावा मैंने कार्गो कराने, हर चीज है, तो हर चीज को मैंने थोड़ा थोड़ा टाइम दिया होता है। फिर फैमिली भी है, घर भी जाना होता है, सारा कुछ करना होता है। इसके बावजूद मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि मैंने एक चैनल और बनाया है वाहनम टेक का, वो सिर्फ आप लोगों के लिए बनाया है कि आप लोगों को पता चल सके कि आपने यूट्यूब चैनल या सोशल मीडिया पे कैसे काम करना है। हम लोग क्या करते हैं कि जी सिंपल वीडियो बनाई, मोबाइल पे वीडियो बना के डाल दी, ये खूबसूरत बर्ड, लव बर्ड बर्ड, डन फेलो, ये हो गया वो हो गया, किसी की वीडियो उठा के डाल दी है, ये चीजें नहीं चलती। उसको जब तक आप प्रॉपर तरीके से नहीं डालेंगे ना, और एक और चीज मैं बताऊं, मुझे वीडियो बनाने पर अगर घंटा लगता ना, तो 1 घंटा मुझे सिर्फ उस वीडियो को डालने पे लगता है, उसके टैग्स, डिस्क्रिप्शन, ठीक है, टाइटल, ये चीजों पे लगता है। जब आप इस पे काम करेंगे ना, आपका बर्ड्स 100% सेल होगा। जिस भाई ने और बहन ने यूट्यूब चैनल बनाना है, मेरा वाहनम टेक चैनल अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को आप दबाएं, इंशाअल्लाह ताला आपको उससे भी बहुत ज्यादा फायदा होगा। क्योंकि मुझे उधर भी टाइम निकाल के बड़ी मुश्किल मुझे बनानी पड़ती है वीडियो, क्योंकि मैंने अक्सर लोगों को कहा है, वो यही कहते हैं वाह भाई हमें बनाना नहीं आता, हम वीडियो डालते हमारी वीडियो चलती नहीं है। देखिए मैंने भी कभी शुरू किया था, मेरा पहले दिन तो नहीं चल गया ना, मैंने भी इस पे काम किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई भी बर्ड डालता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा 1 दिन 2 दिन 4 दिन बर्ड सेल हो जाता है। अगर मैंने वो काम ना किया होता तो भाईजान मैं भी आज आप लोगों की तरह तरले करता, मैं कहता यार ये हॉबी खराब है,
ये काम ही नहीं मैंने करना यार, बर्ड ले लो, बिकते हैं कोई नहीं है, लेता है कोई नहीं है, लेने जाते हैं तो इतना महंगा मिलता है, बेचने जाते हैं सस्ता मिलता है। ये ना मेरी गलती है ना उनकी गलती है, ये आप लोगों की गलती है, आप प्रॉपर काम ही नहीं कर रहे हैं। ठीक है, मार्केटिंग नहीं कर रहे हैं, आप मार्केटिंग नहीं करेंगे तो भाईजान मैं कहता हूं ये काम भी ना करें। मैं सीधी फॉरवर्ड आज बात कर रहा हूं। मैं यकीन माने बर्ड सेल के लगाता हूं, मुझसे अगर 10 बंदे बर्ड का पूछते हैं कि ये बर्ड चाहिए और 50 बंदों का मैसेज आता है, आप भाई मेरे भी बर्ड डाल दें, ये मेरे भी सेल करवा दें। यार एक दूसरे के तरले मत करें, आप ऐसा बने कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपको भी तौफीक दे कि आप लोगों के सेल करवा सकते हैं। ठीक है, मैं अब पूरे पाकिस्तान के सेल तो नहीं करवा सकता ना, मैं पहले अपने करवाऊंगा, फिर मेरे जो करीबी हैं मैं उनका कराऊंगा, फिर मेरे जो पार्टनर्स हैं मैं फिर उनके बर्ड सेल करवाता हूं। इस तरह करते करते मेरा अल्हम्दुलिल्लाह जो दायरा है ना वो काफी बड़ा हो जाता है। तो ये चीज आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको इस हॉबी में मजा भी आएगा, और ये ऐसी हॉबी है आपको तारीफें भी मिलेंगी। देखिए मैं वीडियो बना रहा हूं, जो मैं बर्ड्स के ऊपर वीडियो बनाता हूं मैंने अपने बर्ड सेल करने इसके लिए बना रहा हूं। अब मेरा अपने बर्ड मेरे सेल हो रहे हैं, ठीक है, लेकिन लोगों का प्यार मुझे एक्स्ट्रा मिल रहा है। ठीक है, इज्जत मुझे मुफ्त की मिल रही है, बर्ड मैं अपने सेल कर रहा हूं, पैसे कमा के मैं अपनी जेब में डाल रहा हूं, और लोग मुझसे क्या करते हैं, वाह भाई आपसे एक सेल्फी लेनी है, वाह भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपने ये चीज बताई हमें पता नहीं था। इज्जत मुफ्त की मिल रही है और पैसे अब अपनी जेब में डाल रहे हैं। तो ऐसा काम करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको फायदा होगा। इसके साथ ही अपने भाई अब्दुल वहाब को इजाजत दे, इंशाल्लाह ताला फिर नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।